ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اچھا جی ایک سیکنڈ ایک اور سیشن شروع کرتے ہیں مٹیریلس کا, ای او کیو سے ریلیٹڈ بات ہو رہی ہے. تو کوشچن نمبر تھری ذرا میں چاہوں گا یار کل کی بات کو تھوڑا ریکال کر لیتے ہیں, تو ذرا کوشچن نمبر تھری دیکھیں ذرا پلیز اور مجھے بتائیے کیا لگ رہے ہیں حالات. دیر از این اینوئل ڈیمانڈ آف 36,750 36,750 اسٹائلش باسکٹ کی ڈیمانڈ ہے. دا باسکٹ کال 12 ایچ فریش سپلائیز کین بی آبٹینڈ امیڈیٹلی بٹ آرڈرنگ کاسٹ اینڈ دا کاسٹ آف کیریج انورڈ آر 200 پر آرڈر. آرڈرنگ کاسٹ ہونی چاہیے پر آرڈر. دا اینوئل کاسٹ آف ہولڈنگ ون باسکٹ انوینٹری از ایسٹیمیٹڈ ٹو بی 1.2. ٹھیک ہے جی, ایسٹیمیٹڈ کاسٹ کتنی ہے 1.2 ہے. ہولڈنگ کاسٹ, دا سپلائر انٹروڈیوس ا کوانٹیٹی ڈسکاؤنٹ آف 2% آن آرڈرز آف ایٹ لیسٹ 5,000 بیرلز اینڈ 2.5% آن آرڈر آف ایٹ لیسٹ 7,500 بیرلز. ڈیٹرمن ویدر دا لیز کوانٹیٹی ویدر دا لیز آرڈر کوانٹیٹی ڈیٹرمن لیز آرڈر کوانٹیٹی. یہ ویدر کا بڑا سمجھ میں آ گیا جی. کیا کریں گے ذرا بتائیں پلیز, لاسٹ کلاس کا ریکال. پروین کھیمانی کیا کہنا چاہ رہے ہیں چندہ جی؟ جناب لڑکے سالو کرو, شاباش. کیسے کریں گے؟ ہاں بھائی آواز آ رہی ہے صحیح, اسکرین آ رہی ہے صحیح آج؟ ہاں بھائی آج بہتر ہے. چندہ ساتھ ہوں میرے؟ الحمدللہ سلمان سہیل ماشاء اللہ زبردست. ٹھیک ہے جی, سیٹ ہے. مبشر عتیق کہہ رہے ہیں بالکل صحیح ہے, شہیر کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو, زبردست. الحمدللہ پاسد بھٹی. ٹھیک ہے جی, چلیں یار پہلے یو کیوں نکال لیں چندہ, پہلے یو کیو نکال لیں. ٹھیک ہے, تھینک یو اعتزاز. پہلے یو کیو نکال لیتے ہیں. صحیح ہے, یو کیو کیسے نکلے گا یار مجھے بتا تو. دیکھو تمہیں سب پتا ہے یار, تمہیں سب آتا ہے. کل کی کلاس کا میں ریویژن کرا رہا ہوں, اتنا سے ریویژن کرا رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو پہلے ای او کیو نکال لو, تھوڑا کوئکلی کرتے ہیں سوال تاکہ کانفیڈینس کریٹ ہو جائے ہمارا ای او کیو میں کیا ہوگا. جی جناب فارمولا بتا دیں ای او کیو کا کیا تھا. آسان سوال ہے, صرف ریکال کریں کل کی باتوں کو, کیونکہ آئی کے پہ میں چاہ رہا ہوں کانفیڈینس کے ساتھ جائیں یار. ٹھیک ہے جی, چلو ستیش باقی سب کو صحیح آ رہی ہے وائس؟ ستیش تمہارا نیٹ چیک کرو. 2 × CO × D / CH. شاہجہاں شکیل بہترین ہو گئی بات. بتاؤ یار شاباش. ہاں صحیح کہہ رہے ہو ڈانی, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہو. آپ سیٹ ہے شاباش. جلدی بہترین, زبردست. آنسر بتاؤ یار, آنسر بتاؤ شاباش. ای او کیو کیا آئے گا, تم لوگ کو آتا ہے؟ باسط بھٹی نے آنسر بتا دیا, صحیح ہے باسط بھٹی. مبشر تمہارا صحیح نہیں آ رہا یار چندہ, مبشر چیک کرو کیوں گڑبڑ ہو گئی ہے. 2 × CO. آرڈرنگ کاسٹ کتنی ہے 20. ڈیمانڈ ہے بہت زیادہ 36,750. بالکل صحیح ہے عمر فاروق, ماشاء اللہ دیٹس گریٹ, بیسٹ ہے. ڈیوائڈیڈ بائی پرویز کھیمانی. نہیں تمہارا صحیح نہیں آیا چندہ. حسین علی تمہارا صحیح نہیں آیا, عمر فاروق کا صحیح آیا. ڈیوائڈیڈ بائی پتہ نہیں شاید, اچھا ہو سکتا ہے ان لوگوں کا بھی غلط ہو یار, ابھی میں نے کیلکولیشن کی نہیں. ڈیوائڈ بائی کتنا, 1.2 نا. ہولڈنگ کاسٹ ہوئی ہے جی چندہ, یہ تو ہولڈنگ کاسٹ نہیں ہے نا, یہ تو پرچیز پرائز ہے, یہ تو پرچیز کاسٹ ہے. سیٹ ہے, یہ الگ الگ کیوں آ رہے ہیں آنسر تم لوگ کے؟ دو آنسر آ رہے ہیں, پتہ نہیں کون صحیح ہے کون غلط ہے. آؤ ذرا دیکھتے ہیں, پتہ لگاؤ بھائی کون سا صحیح آنسر. ارے یہ تو گندا, 3500 تو غلط ہو گیا. 3500 کیسے آ رہا ہے؟ جی 1107 مبشر صحیح ہو گیا تمہارا آنسر. یہ 3500 کیسے آ رہے ہیں اعتداد, مجھے سمجھاؤ. 20 پر آرڈر ہے نا چندہ, سوری 20 نہیں 200 ہے. او لڑکے 200 سوری مائی مسٹیک, مٹ گیا تھا یہ بےچارا. ہاں یہ شہید ہو گیا نا, 200 بےچارا شہید ہو گیا, ایسا لگ رہا تھا 20 رہ گیا. ہاں ویسے ہینڈ آؤٹ میں نے شیئر کیا ہوا ہے,
हैंडओवर मैंने शेयर किया हुआ है ग्रुप में, ग्रुप में सही है। 18 खतरी 3500 छुप गया था बेचारा, इसलिए सेट है भाई, सही हो गया सीन। आर वी क्लियर? शैल वी मूव फॉरवर्ड? अब क्या होगा आगे? मैंने क्या सिखाया था आपको? जब इस तरह का सिनेरियो है, जब डिस्काउंट लेके आएगा तुम्हारा सप्लायर, तो हम क्या करेंगे? जब हमारे सप्लायर साहब कहेंगे जी डिस्काउंट अवेलेबल है, डिस्काउंट चाहिए नहीं चाहिए, ऑफर एक्सेप्ट किए, उन्होंने ऑफर दिया आपको, वो कह रहे हैं डिस्काउंट ले ले, हाँ यार 20 में गलती हो गई थी शायद, हाँ तो मेरे ख्याल से यार वो कल वाला फॉर्मेट बना ले, टेबल बना ले। मैंने कहा था टेबल बनाने से जिंदगी थोड़ी आसान हो जाती है, आओ जरा जिंदगी आसान कर लेते हैं भाई, आसान कर लेते, आसान कर लेते, कैसे करेंगे आसान, कैसे करेंगे? ले जी टेबल बना लेते, टेबल टेबल बना ले भाई। कैसे बनेगा ये टेबल? 3 कॉलम बनेंगे, 2 कॉलम बनेंगे, कितने डिस्काउंट, कितना ऑफर किया है? वेंडर नहीं हो गया, फाद मुस्तफा हो गया, ऑफर कर रहा है, 2 ऑफर दे रहा है, एक है 2% और एक है 2.5%, कौन सी ऑफर एक्सेप्ट करें आप, कौन सी ऑफर एक्सेप्ट करें? हाँ फिर पीछे आवाजें भी आ रही हैं, सोच लो सोच लो। खैर 3 कॉलम बना ले, ठीक है जी। परवीन खिमानी सही है, दानी बिल्कुल सही है, मुबशर अतीक एतराज एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली राइट, वी शुड मेक 3 कॉलम्स। सेट है भाई? नाम बता दो इन कॉलम्स के, नाम बता दो। सही है सलमान सुहेल, वेरी नाइस, हाँ बिल्कुल सही है तला हसन, वेरी नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह, जबरदस्त जबरदस्त। एक हो जाएगा विद EOQ, एक हो जाएगा विद 2.5% डिस्काउंट, विद 2% डिस्काउंट, और एक हो जाएगा विद 2.5% डिस्काउंट। याद आ रही है कहानी भाई? याददाश्त वापिस आ रही है कुछ? 24 घंटे पहले नहीं, 24 घंटे नहीं हुए मेरे ख्याल से, होने वाले। हाँ चंदा बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है सलमान सुहेल शिराज जुने जो, एब्सोल्युटली राइट चंदा। अच्छा आप जरा आ जाओ, कितनी गेम में क्या क्या है, सबसे पहले क्या लिखता हूँ मैं फॉर्मेट में, क्या क्या डालें आसानी के लिए। अच्छा ये फॉर्मेट कोई किताब में नहीं लिखा, किसी किताब में नहीं लिखा कि यही फॉर्मेट फॉलो करना है, ठीक है? मगर यार ये फॉर्मेट फॉलो कर लेंगे तो जिंदगी थोड़ी आसान हो जाएगी, ठीक है? खैर तो ये समझो हमारा अपना फॉर्मेट बना है, क्या क्या लिखेंगे बताएं जरा प्लीज जी। इंग्रीडियंट्स क्या थे, अजजा क्या थे, इस फॉर्मेट में डालना क्या क्या है, सबसे पहले क्या आता था, याद करें कुछ, आसान करें बात को, जिंदगी आसान करें, फॉर्मेट हमारी जिंदगी के लिए, हमारी सहूलत के लिए, हमारी आसानी के लिए। फिशन स्टेफन बिल्कुल सही है, फिशन स्टेफन ही असली नाम है इनका जी, कोई मजाक ना करे। खैर वेरी गुड, नहीं नहीं फिशन स्टेफन स्टार्ट से करेंगे, ऑर्डर क्वांटिटी वेरी नाइस, ऑर्डर क्वांटिटी जबरदस्त हो गई बात, वेरी नाइस वेरी नाइस। ऑर्डर क्वांटिटी इज आइदर 3500 विद EOQ और 5000 विद 2% डिस्काउंट एंड विद एंड 2.5% डिस्काउंट में 7500, ठीक है जी। और ऑर्डर क्वांटिटी आ गई, इसको हम कहते हैं ए। फिर हमने क्या कहा था जी, इसके अलावा हम क्या रखें, डिमांड बोलेंगे, डिमांड को बी। कितनी डिमांड है साल में, सालाना 36750, 36750, 36750। सेट हो गया भाई? ठीक हो गया, ठीक हो गया, आगे चलो आगे चलो। और क्या था भाई, व्हाट नेक्स्ट व्हाट नेक्स्ट, शाबाश शाबाश, कंटिन्यू करें बात को। हाँ जिसने लगता है वेरी नाइस, अब क्या लिखूं मैं, बिल्कुल सही, एवरेज इन्वेंट्री वेरी नाइस, एवरेज इन्वेंट्री कैसे आएगी, सी इज इक्वल टू कैसे आते हैं, सही है अलीना यू वेरी नाइस। आप बताओ आएगा कैसे, आर्य सिमरन तरीका बता दो चंदा, तरीका बता दो, क्या बात है सलमान सोहेल माशाल्लाह, A upon 2 1750, 2500 और 3750, 3750 B upon A नहीं चंदा, A upon 2 मुगीज मियां सही है ना मुगीज, ये ऑर्डर सही डिवाइड बाय 2 होगा ना एवरेज इन्वेंट्री के लिए। सेट है जी वाजिद अंसारी, क्या कहना चाहते हैं, सही है आदाज बात्रा वेरी नाइस, अलीना यू वेरी गुड, ठीक हो गया आरिस इमरान, ठीक हो गया। अच्छा अब बताओ आप क्या करेंगे, ये और क्या लिखें इसमें, और क्या लिखें इसमें, वेरी गुड जिराज जुने जो, नंबर ऑफ ऑर्डर्स, नंबर ऑफ ऑर्डर्स कैसे आएंगे, कैसे आएंगे, कैसे कैसे ऑर्डर साइज, नहीं ऑर्डर साइज तो लिखा हुआ है चंदा मुहीद मियाँ, ऑर्डर साइज तो पहले से लिखा हुआ है, नंबर ऑफ ऑर्डर्स D इज इक्वल टू
क्या करेंगे क्या करेंगे, शाबाश ऑर्डर साइज बताओ बेहतरीन जबरदस्त, मिशन स्टीफन वेरी गुड, शहीद वेरी गुड, सलमान सुहेल वेरी गुड, अलीना यू वेरी नाइस, बेस्ट हो गया बेस्ट हो गया बेस्ट हो गया, शाबाश। ठीक है ठीक है ठीक है, परवेज के मानी परवेज के मानी बिल्कुल सही है, मुकेश बी अपॉन है, डिमांड अपॉन ऑर्डर साइज ना, डिमांड अपॉन ऑर्डर साइज, तो करो क्या आता है 36,750 को 3500 से डिवाइड करो क्या बनता है, हाँ 10.5 आया, ठीक है थैंक यू अक्षरा खत्री, थैंक यू अमरता, तुबा मुनीर वेरी गुड, थैंक यू थैंक यू, 10.5 ना 36,000, फिर कितना आया 36,750 को डिवाइड कर दिया 5,000 से तो 7.35, थैंक यू वाजिद अंसारी, उमर फारूक, मुगीज, आदर्श बात्रा, फैशन स्टीफन, तला हसन वेरी गुड यार 7.35, एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, लास्ट बट नॉट द लीस्ट 36,750 को डिवाइड कर दो 7500 से, ये कितना आता है 4.9, डेसिमल में आने दो कोई मसला नहीं है यार, सब चलता है सब चलता है, डेसिमल में आने दो यार, आने दो आने दो, सेट है भजन सही है तला 4.9 सही है मुगीज 4.9, चलो यार मुबशर वेरी गुड यार, तुम तो माशाल्लाह बहुत आगे निकल गए हो, दैट्स ग्रेट। अच्छा आप क्या करेंगे यार, अब ये फॉर्मेट में हमने आसानी कर ली ना, अब क्या करें, अब जिंदगी आसान करो बाजा भाईजन, क्या करेंगे परचेज को, तीन कॉस्ट गेम में आएंगी, तीन कॉस्ट गेम में आएंगी, कौन कौन सी तीन कॉस्ट गेम में आएंगी, कौन कौन सी, हाँ तीन कॉस्ट गेम में आएंगी, कौन कौन सी, नाम बताओ तीनों कॉस्टों के, पहली कॉस्ट कौन सी गेम में आएगी, परचेज कॉस्ट, परचेज कॉस्ट, दूसरी कॉस्ट कौन सी गेम में आएगी, ऑर्डरिंग कॉस्ट, तीसरी कॉस्ट कौन सी गेम में आएगी, होल्डिंग कॉस्ट, और फिर इन सारी कॉस्टों को जब जमा कर लेंगे टोटल कर लेंगे तो उसकी बेस पे हमें फैसला करना होगा कि हम जो है वो ऑर्डर क्वांटिटी कितनी करें, कितना ऑर्डर करें, ज्यादा ऑर्डर करें या कम ऑर्डर करें, ज्यादा ऑर्डर करें या कम ऑर्डर करें, सेट है जी सेट है। तो परचेज कॉस्ट कितनी है भाई, 12 रुपया, 12 मल्टीप्लाई बाय व्हाट, मल्टीप्लाई बाय व्हाट 3500, किससे मल्टीप्लाई करेंगे, कल बात हुई थी देखो गलत नहीं करना, गलत नहीं करना, मल्टीप्लाई किससे करेंगे 12 को, ये 12 जो परचेज कॉस्ट दी हुई आपको इसको मल्टीप्लाई करना है, जरब करना है किससे, बेहतरीन हो गई बात, जबरदस्त जबरदस्त माशाल्लाह जबरदस्त, कौन सा ऑप्शन अवेल करें भी देखते हैं, डिमांड से वेरी नाइस, एनुअल डिमांड वेरी गुड, दानी दुबैर अमरता तला हसन मुगीर वेरी गुड, फिशन स्टीफन शहीद शाबाश, शिराज वेरी गुड, सलमान सुहेल, आदर्श बात्रा, इनारा अब्दुल सत्तार वेरी नाइस, परवेज परवीन ठीक है, अलीना यूब 36,750 मल्टीप्लाई करो क्या बनता है, ठीक है मल्टीप्लाई करो यार 36,750 को मल्टीप्लाई कर दिया 441,000 आ गया 441,000 ठीक है, थैंक यू अमरता एंड वाजिद अंसारी। अच्छा नीचे आ जाओ, होल्डिंग कॉस्ट पहले एक कम्प्लीट कर लेते हैं, पहले एक को कम्प्लीट कर लेते हैं फिर दूसरे पे जाते हैं, ऑर्डरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट में क्या सीन है भजन, ऑर्डरिंग कॉस्ट में 200 मल्टीप्लाई पे सारा गेम हुआ है, सारा गेम हुआ है 200 मल्टीप्लाई पे डी, 200 मल्टीप्लाई पे डी तो कितना बन गया भजन, दो सौ मल्टीप्लाई बाय डी 10.5 2100, थैंक यू वाजिद अंसारी, क्या बात है आदिश मिलन माशाल्लाह छा गए लड़के तुम तो, 2100 बराबर में देखो क्या, नीचे देखो क्या आता है, होल्डिंग कॉस्ट के बारे में क्या लाते हैं, तो होल्डिंग कॉस्ट के बारे में हमें 2.4 दिया हुआ था, कहीं 1.2 दिया हुआ था, हियर इज होल्डिंग कॉस्ट 1.2 मल्टीप्लाई बाय व्हाट, मल्टीप्लाई बाय एवरेज इन्वेंटरी व्हिच इज सी, व्हिच इज सी, क्या बात है सेम आ रहा है, क्या बात है, ये याद है चमत्कार होता है, ये मेरिकल होता है, ये मैजिक होता है कि ये और ये देखो सेम आ रहा है, याद है कल से बात हो रही है इस पे, देख रहे हैं मैथमेटिक्स ऐसी बेहतरीन बनी है, बिकॉज इट्स ईओक्यू, यस बिकॉज इट्स ईओक्यू, बिकॉज इट्स ईओक्यू, एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली राइट, 445,200 सही है ना, देखो भाई कैप के सवालों पर जाना है, मैं जा रहा हूँ एक अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ जाओ आई कैप पे, एक अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ जाओ आई कैप, अगला साल आई कैप का आ रहा है 17 का। अच्छा आगे चलते हैं, सेकेंड में क्या हालात है भजन, 12 into 98%
क्योंकि 2% डिस्काउंट था इंटू 12,750 सही है ना, 98% क्योंकि 2% डिस्काउंट है, पहले 2% डिस्काउंट है, अब ये हो जाएगा 12 × 97.5%। चलो यार यहाँ तक नोट करो, बाकी तो कंप्लीट करके मुझे बताओ क्या आ रहा है जल्दी, शाबाश, यहाँ तक नोट करेंगे प्लीज आप लोग, और मुझे बताएंगे कि आखिर के दो केस में क्या हालात हैं। चलें जी, आज का काम ये रहा, अभी तक का काम ये रहा आपके सामने स्क्रीन पे। ठीक है जी, नोट करें शाबाश। कौन सा ऑप्शन बेस्ट आ रहा है भाईजान, जल्दी करें, आईके के सवालों पे लेके आने आपको यार, आईके के सवाल हमारा वेट करें। छत्तीस हजार सात सौ पचास है, थैंक यू। ये कौन बताया था, ये वाजिद अंसारी ने कहा और नुमान ने, थैंक यू नुमान। सेट है शाबाश, जल्दी जल्दी करिए, कौन सा बेस्ट आ रहा है, कौन सा डिस्काउंट लें या ना लें, ऑफर एक्सेप्ट करें या ना करें, क्या हमें ऑफर लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। ठीक है अरमीन हुसैन, थैंक यू वेरी मच, आगे बढ़े, शाबाश अरमीन। ऑप्शन सी अच्छा आ रहा है, क्वेश्चन स्टीफन का, और किसी का आ रहा है ऑप्शन सी अच्छा, मुश्ताक मुबशिर अतीक का आ रहा है। आसान बातें, मगर अभी आईकेप पे जाएंगे तो यही बातें थोड़ा सा आहिस्ता रूप बदलेंगी ये बातें। ठीक है जवेरिया, थैंक यू वेरी मच, दानी शाबाश गुड, और किसने किया ये, दानिया लहसन ने कहा सी फीजिबल है, सतीश कह रहे हैं सी फीजिबल है, ठीक है 435155, 435455, ठीक है मुबशिर, आई मीन दैट गुड, ओके कंटिन्यू करो आप शाबाश, बाकी लोग भी जरा कंटिन्यू करो, जरा गेम आपने एंड करनी है, ये गेम आपने एंड करनी है। ठीक है सलमान सुहेल माशाल्लाह दैट्स ग्रेट, परवीन खेमानी शाबाश, बेहतरीन हो गया परवीन, सही है हरमीन, वेरी नाइस हरमीन। सी बेस्ट आ रहा है मुगीज का, शाबाश मुगीज, सतीश शाबाश, दैट्स ग्रेट, सॉल्व करूं मैं भी, आ जाऊं गेम में वापस। सी विल बी एक्सेप्टेड, ठीक है साजन शकील अमरता अलीना यूब एंड तला हसन, दैट्स ग्रेट यार माशाल्लाह। देखो तुम लोगों का पार्टिसिपेशन बहुत इंपॉर्टेंट है यार, तुम लोग जितना पार्टिसिपेट करोगे उतना मेरे लिए आसानी होगी यार, उतना मेरे लिए आसानी होगी, थैंक यू। चलो आओ आप इस गेम पे आते हैं, मुझे फिगर बता दो यार क्या क्या आ रही है, 441,000, थैंक यू वाजिद अंसारी, जबरदस्त हो गया यार ये तो, 432,180 सही है, और क्या हालात है जी, 200 को मल्टीप्लाई करना था 7.35 से, 1470 ठीक है, और 2500 को 1.2 से मल्टीप्लाई कर ले, 3000 सही है ना, सही लिख रहा हूँ मैं भाई, थोड़ा जल्दी जल्दी करो कैलकुलेशन, मुझे बताइएगा अगर कहीं, 436650 हाँ बेहतरीन, मेरा भी यही यार, क्या बात है माशाल्लाह। अच्छा अगला वाला क्या सीन है, 429975 और 4.9 × 20 200 980, थैंक यू मुगीस, थैंक यू यार, एंड 4500।
टोटल क्या बना 422975 नहीं नहीं 422429 435455 ओके यार सेट हो गया है माशाल्लाह ठीक है भाई कौन बेस्ट है ऑफर एक्सेप्ट करें या ना करें जी ऑफर ले लेनी चाहिए मैं कहता हूँ ऑफर ले लें आवाजें भी आनी शुरू बैकग्राउंड में 2.5% डिस्काउंट इज बेस्ट लास्ट वीडियो वाला क्वेश्चन आखिर में करेंगे बल्कि वो तो मैं कहूंगा यार आप यहाँ पे इतना अच्छा तगड़ा कॉन्सेप्ट ले लो कि लास्ट वीडियो का सवाल आप खुद कर सको मगर ये इंशाल्लाह अभी नहीं अभी तो यार सीढ़ियां चल रहा है ना अभी तो सीढ़ियां चल रहा है अभी तो कौन सा पक्के करें मगर बिल्कुल लास्ट वीडियो का सवाल मैं कोशिश करूंगा कि आपसे अपने सामने करवा लो सेट है ऐसे कर लेते आपसे अपने सामने करा लो उसमें लास्ट वीडियो में भी ये क्यों आया अच्छा जी अमान मुझे इनबॉक्स कर देना चंदा अच्छा आगे चलते हैं जरा अब आ जाओ जरा ये सवाल होता है खत्म अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ अरोमा हर्ब्स अरोमा हर्ब्स ठीक है जी जरा स्टार्ट करते हैं चलिए जी क्वेश्चन नंबर 4 स्प्रिंग 2017 ठीक है जी सवाल शुरू कर रहे हैं और अगेन आपका पार्टिसिपेशन इंपॉर्टेंट है जी आपने अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाना है 10 मार्क का सवाल आया पेपर में ठीक है 10 मार्क का सवाल ये 10 मार्क बड़े कीमती है पेपर में और आपको रियलाइज होगा इंशाल्लाह ये इतना मुश्किल सवाल नहीं है सवाल बढ़ेंगे रिक्वायरमेंट है कंप्यूटर ईओक्यू स्ट्रेट सवाल है वीडियो बंद कर लें भाई वीडियो बंद कर लें बंद है वीडियो चलो सही है अच्छा तो क्या बात हो रही थी हाँ सवाल पढ़ना शुरू करेंगे सवाल में हमसे कह रहे हैं सवाल में मुखातिब है हमसे अरोमा हर्ब्स केमिकल अरोमा हर्ब्स ए डील इन अ हर्बल टी द टी इज इंपोर्टेड इन अ 6 मंथली बेसिस रोजे में चाय की बातें हो रही हैं जी कोई बात नहीं चले सवाल है क्या करें यार द मैनेजमेंट इज कंसिडरिंग टू अडॉप्ट अ स्टॉक मैनेजमेंट सिस्टम बेस्ड ऑन इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी मैनेजमेंट को अक्कल आ गई मैनेजमेंट ने कॉस्टिंग की क्लासे ले ली और मैनेजमेंट कह रही है अब हमने ईओक्यू सीख लिया अब हम ईओक्यू को फॉलो करेंगे हमें ईओक्यू से अच्छा कुछ नजर ही नहीं आता क्या बात है मैनेजमेंट की इन दिस रिस्पेक्ट द फॉलोइंग इन्फॉर्मेशन इज गैदर्ड मैनेजमेंट ने आपको डेटा गैदर करके दे दिया Annual sale of the tea is estimated 6,500 kg at 1260 per kg. Sales are evenly distributed throughout the year. अच्छा एक बात मुझे बताएं ये ट्रेडिंग बिजनेस है या मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है क्योंकि ये बात जो मैं आपसे करूँ इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है आज की क्लास में आपको इसकी इंपॉर्टेंस का अंदाजा हो जाएगा ये ट्रेडिंग बिजनेस है या मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है आपका जहन क्या कहता है सवाल को देख के मुगेश नहीं तुम सही नहीं कह रहे हो सलमान सोहेल और वाजिद अंसारी बिल्कुल सही कह रहे हैं आदाज बात्रा सही कह रहे हैं निशान अख्तर सही कह रहे हैं जुनेजो सही कह रहे हैं उमर फारूक सही कह रहे हैं हिना सही कह रहे हैं नूरुद्दीन सही कह रहे हैं रैना बिल्कुल सही कह रहे हैं बेहतरीन हो गई बात माशाल्लाह ट्रेडिंग बिजनेस है चंदा ट्रेडिंग बिजनेस इंपोर्टेड लिखा हुआ है चंदा तो इंपोर्टेड बिजनेस में क्या हो रही है परचेजिंग हो रही है मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रही तो डिमांड जो होगी ना डिमांड ये थोड़ा मैं पते की बातें करूंगा आहिस्ता आहिस्ता तुम लोगों के साथ अब ये जो ये 60,000 क्या है व्हाट इज दिस 60,000 तुम लोग समझ गए हो ना व्हाट इज दिस 60,000 भजन ये 60,000 जो है वो डिमांड है डिमांड है बेहतरीन हो गई बात अच्छा ये डिमांड किसकी है ये डिमांड फॉर मटेरियल है डिमांड फॉर फिनिश गुड है बस मुझे ये बता दो ये डिमांड फॉर मटेरियल है डिमांड फॉर फिनिश गुड है देखो दो चीजें खरीदी जाती है या तो फिनिश गुड खरीदा जाता है या मटेरियल खरीदा जाता है ट्रेडिंग बिजनेस होगा अब देखो मैं पत्ते की बातें थोड़ा थोड़ा आगे जाके करूंगा जो जैसे जैसे हमारे कदम आगे जाएंगे इंशाल्लाह चीजें ऊपर उठी जाएंगी बिजनेस दो तरह के होंगे जी बिजनेस दो तरह के होंगे एक होगा बिजनेस हमारे पास ट्रेडिंग तो यहाँ डिमांड का मतलब है डिमांड मींस डिमांड फॉर परचेज ऑफ फिनिश गुड्स सही है ना कैलकुलेटर का मैं काम करता हूँ मिसाल के तौर पे करता नहीं हूँ मैं कैलकुलेटर का मैं ऐसे ही बता रहा हूँ अगर मैं कैलकुलेटर का काम करता हूँ तो मेरे लिए डिमांड का मतलब क्या है डिमांड फॉर कैलकुलेटर जितने कैलकुलेटर खरीदने हैं सही है ना और अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस है वहां क्या होगा डिमांड का मतलब ये भी समझ लें आप वहां डिमांड का मतलब होगा कि डिमांड फॉर परचेज ऑफ रॉ मटेरियल्स
मैं फार्मास्यूटिकल कंपनी चलाता हूँ, चलाता नहीं हूँ, ऑडिट करता हूँ वैसे मैं। मैं फार्मास्यूटिकल कंपनी चलाने बैठ गया, मैंने फार्मास्यूटिकल कंपनी एक्वायर कर ली, तो अब अगर मैं मिसाल के तौर पे फार्मास्यूटिकल कंपनी लगा ली मैंने, तो अब मैं मैन्युफैक्चरिंग करूंगा, अब मैं दवाइयां बनाऊंगा। तो अब जब मैं दवाइयां बनाऊंगा तो मेरे लिए जो डिमांड होगी, डिमांड का मतलब है डिमांड फॉर रॉ मटेरियल, डिमांड फॉर केमिकल, वो जो केमिकल डलते हैं ना जिससे दवाई बनती है, उसकी डिमांड मींस मेरी डिमांड होगी, ठीक है ना। तो ये जहन में रहेगा सवाल कौन सा है, सवाल फिनिश गुड वाला है या रॉ मटेरियल वाला है। अगर फिनिश गुड वाला है तो फिर तो मसला नहीं है, टेंशन नहीं है, यही डिमांड हो गई। और अगर रॉ मटेरियल वाला है तो फिर हमें रॉ मटेरियल की डिमांड ढूंढनी पड़ेगी, किसकी, रॉ मटेरियल की। अब बात समझ रहे हो, कैलकुलेटर का रॉ मटेरियल कौन सा है मुझे बताओ, कैलकुलेटर किससे बनता है, पानी से बनता है, मट्टी से बनता है, किससे बनता है कैलकुलेटर। तो कैलकुलेटर बनाने वाले बिजनेस के लिए, हाँ बिल्कुल सही है, प्लास्टिक, वेरी गुड, बेहतरीन हो गई बात। तो अगर मैं कैलकुलेटर का बिजनेस करता हूँ तो मेरा जो EOQ निकलेगा वो कैलकुलेटर का नहीं निकलेगा, क्योंकि मैं कैलकुलेटर तो बना रहा हूँ, ट्रेडिंग थोड़ी कर रहा हूँ। तो मेरा जो EOQ निकलेगा वो किसका निकलेगा, प्लास्टिक का निकलेगा, प्लास्टिक का निकलेगा। अब बात समझ रहे हो, पेंसिलें बनाते हैं हम, पेंसिलों का कारोबार है। अच्छा, डिमांड कस्टमर पे बेस नहीं करती, नहीं देखो यही मैं समझाना चाह रहा हूँ, दिस इज डिमांड फॉर मटेरियल, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, कितना ऑर्डर करें, कितना मंगवाएं। ये मंगवाना ना मंगवाना तो सेल नहीं है ना, ये मंगवाना ना मंगवाना तो परचेज है, परचेज, कितनी खरीदारी करें एक वक्त में, ज्यादा खरीदारी कर लें या कम खरीदारी कर लें। कम खरीदारी करेंगे तो डिस्काउंट नहीं मिलेगा, ज्यादा खरीदारी करेंगे तो डिस्काउंट मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा, ये बात है, ये बात है। खैर, अच्छा अब जरा बात को आगे बढ़ाते हैं, तो बात थोड़ी लंबी हो गई, ठीक है, ये अभी आप नोट भी कर लेना, जो थोड़ा सा जब मैं टाइम दूंगा आपको नोट करने का, रजिस्टर आपका बड़ा तगड़ा बनना चाहिए जी, ठीक है जी। हाँ, डिमांड सप्लायर की, बिल्कुल सही सर, परवीन किमानी तुम सही पहुंच गए, सप्लायर के एंगल से देखना है कि सप्लायर को क्या डिमांड कर दी हमने। अच्छा, हमारी डिमांड कितनी है, हमें EOQ निकालना। तो जब पेपर में क्या करेंगे आप, पेपर में EOQ आया, आपने पहले EOQ का फॉर्मूला लिख देना। अब मैं पेपर ICAP है ना यार, देखो अच्छा, पेपर में कुछ उसूल बताने, पेपर के कुछ एटिकेट्स बताने मुझे आपको, पेपर के कुछ क्या बोलूं मैं, तमीज कहना मुनासिब नहीं, पेपर के मुझे कुछ असूल बताने कि पेपर जब भी आएगा पहले आपने रिक्वायरमेंट्स पढ़नी है, सबसे पहले नॉर्म्स बताने, वेरी नाइस वर्ड यार सलमान सुहेल, कि पेपर के कुछ नॉर्म्स हम बना लेंगे कि जब भी पास पेपर का सवाल आएगा हम पहले रिक्वायरमेंट पढ़ेंगे, पहले रीड रिक्वायरमेंट, ये पहला काम होगा ताकि हमें हमारा मकसद, हमारी मंजिल पता हो, ठीक है। नहीं, पेपर के आदाब, क्या बात है शहीद साहब, उर्दू बड़ी अच्छी आपने बोली। अच्छा, दूसरा काम क्या करना है, दूसरा काम ये करना है, जो चीज कैलकुलेट करनी है उसका फॉर्मूला लिख लें, उसका कॉन्सेप्ट लिख लें, समझ रहे, ताकि पेपर में डायरेक्शन बने। बहुत सारे लोग कहते हैं ना, हमें सिरा नहीं मिलता, हमारा पेपर में टाइम जाया होता है, हमें टाइम स्मार्टली यूटिलाइज करना नहीं आता। आए, मैं आपको बाकी क्या बताता हूँ। तो रिक्वायरमेंट पहले पढ़े ताकि जिंदगी बने, माइंड बने कि भाई करना क्या है, पहुंचना क्या है, अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है। दूसरा, ये जो चीज चाहिए उसका फॉर्मूला लिख लें। अब आप गौर करें, इंग्रीडियंट्स क्या है जी, 2 है, CO है, D है, CH है। अच्छा, हमें क्या क्या पता चल गया, हमें डिमांड पता चल गई कितनी, सही है ना, ट्रेडिंग बिजनेस है ना तो यही डिमांड हो जाएगी। सेल आर इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द ईयर। CNF वैल्यू, ये CNF क्या होता है, एनीवन, किसी को पता है CNF किसे कहते हैं, कैलिफोर्निया एंड फ्लोरिडा, ऐसा नहीं है भाई, कैसी बातें कर, हाँ कैरे, कस्टम एंड फ्रेट, नहीं नहीं भाई, कैरेज एंड फ्रेट, ठीक है ना, कैरिंग वैल्यू, अल्लाह माफ करे, अकाउंटिंग में चलेगा, कैरेज एंड फ्रेट, हाँ बिल्कुल सही है। प्रैक्टिकली इंशाल्लाह जब आप लोग ऑडिट पे जाओगे इंशाल्लाह जल्द, बस पेपर पास करो यार, ताकि जल्दी ऑडिट पे जाओ तुम लोग यार, तुम लोगों को ऑडिट पे जाना है, कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है मार्केट में, तो इंशाल्लाह जब तुम ऑडिट पे जाओगे यार इंशाल्लाह, तो ये रिटर्न बड़ी नजर आएंगे, जब आप ऑडिट करेंगे, मुख्तलिफ इनवॉइसेस वगैरह उठाएंगे, कोई इम्पोर्ट बिजनेस मिल गया आपको ऑडिट करने के लिए, इम्पोर्ट क्लाइंट मिल गया आपको, तो वहाँ पे आपको ये बातें जो है नजर आएंगी। खैर, तो CNF इज जस्ट लाइक अ परचेज प्राइस, इट इज एज गुड एज परचेज प्राइस, इसको आप परचेज प्राइस समझिए, कैरेज एंड फ्रेट मिला के CNF वैल्यू ऑफ द टी आफ्टर 10% डिस्काउंट इज 900। ये 900 क्या है, परचेज प्राइस है चंदा, ये होल्डिंग कॉस्ट नहीं है चंदा, ये होल्डिंग कॉस्ट, ये ऑर्डरिंग कॉस्ट नहीं है, ये परचेज प्राइस है, कितनी है 900, डिस्काउंट दे दिया इन्होंने आपको, इंग्रीडियंट की है, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, नहीं टी की है ना चंदा, इंग्रीडियंट नहीं टी है, ये तो हम ट्रेडिंग कर रहे हैं ना चंदा, इंग्रीडियंट तो मटीरियल होता है, इंग्रीडियंट तो मैन्युफैक्चरिंग में आएगा, अमित कुमार। अच्छा आगे चलते हैं, कस्टम ड्यूटी एंड सेल टैक्स आर पेड एट रेट ऑफ 20% एंड 15% रिस्पेक्टिवली, सेल टैक्स पेड एट इंपोर्ट स्टेज इज रिफंडेबल इन द सेम मंथ। यार सेल टैक्स के बारे में एक अच्छी बात है, वो क्या, ये रिफंड हो जाता है। आप लोगों ने पढ़ा है CAP 6, किसी ने पास कर लिया माशाल्लाह, दैट्स गुड यार, तो वहां पे आपने शायद ये बात सुनी होगी, सेल टैक्स का मंथली बेस पे रिटर्न बनता है, सेल टैक्स का मंथली बेस पे रिटर्न बनता है। अरे फेल हो गया, कोई बात नहीं इतजाज, हिम्मत करो यार, टैक्स मुझे बड़ा अच्छा लगने लगा है, क्योंकि मैं टैक्स का काम करने लग गया हूँ, इसलिए मुझे टैक्स अच्छा लगने लग गया,
अल्हम्दुलिल्लाह खैर। तुम्हें क्या कह रहा था? हाँ, तुम्हें ये कह रहा था कि यार पढ़ रहे हैं, गेट गुड चैलेंज शकील। तो सेल टैक्स अगर पढ़ोगे ना, तो यार सेल टैक्स में ना एक चीज है कि ये रिफंडेबल, मतलब रिफंड हो जाता है, रिफंड समझते हो, वापस मिल जाता है, रिकवर हो जाता है। तो नॉर्मली सेल टैक्स विल नॉट बी पास ऑफ योर कॉस्ट, ये नोट बना लें, सेल टैक्स विल नॉट बी पार्ट ऑफ योर कॉस्ट, क्योंकि गवर्नमेंट को जो आप पे करते हो ना, ये वापस मिल जाता है, एज इट कैन बी क्लेम बैक, आउटपुट से एडजस्ट हो जाता है। क्या बात है इतिहास की। आसान लफ्जों में कहूँ तो क्लेम हो जाता है, क्लेम हो जाता है, एडजस्ट हो जाता है, सही है ना? हाँ, अम्मार ने कहा आईएस 16 यार अलग चीज है, रिफंडेबल टैक्स कॉस्ट का पार्ट नहीं बनता। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, रिफंडेबल बनता है, रिफंडेबल बनता है, बिल्कुल सही है, रिफंडेबल बनता है। मगर हम एज्यूम करेंगे, यहाँ तो लिख दिया ना, बल्कि एज्यूम क्या लिख दिया कि ये रिफंडेबल है। अगर नॉन रिफंडेबल होगा तो बिल्कुल सही कह रहे हैं, कॉस्ट का पार्ट बनेगा। यहाँ तो रिफंडेबल है, बन जाएगा, एज इट कैन बी क्लेम बैक, क्योंकि ये रिफंडेबल है ना। ये भी लिख लेते हैं, नॉन रिफंडेबल सेल टैक्स विल बी पार्ट ऑफ कॉस्ट। नॉन रिफंडेबल, हाँ बिल्कुल सही, IS2 मुगीज आ गए, IS लेके, माशाल्लाह दैट्स ग्रेट। नॉन रिफंडेबल सेल टैक्स विल बी पार्ट ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल सही है जी, बेहतरीन, माशाल्लाह जबरदस्त। अच्छा जी, ये 1260 क्या है, ये 1260 क्या है, कोई मुझे बताएगा? 1260 वैसे रेलिवेंट था, इसलिए मैंने इग्नोर मार दिया, इस पर ज्यादा मैंने दबाव नहीं दिया। मगर आप मुझे बताओ 1260 क्या है, अमार का सवाल आया, अमार के सवाल का जवाब कोई देना पसंद करेगा? क्या बात है शिराज होने का, बिल्कुल सही, वेरी नाइस। सेलिंग प्राइस है चंदा, खुद ही तुमने बता दिया अमार, सेलिंग प्राइस चंदा, एहतजाज परचेज प्राइस तो ये जी चंदा। और आपको बताया सेलिंग प्राइस हमारी किसी काम की ना ही होती भाई, ना ही होती, ना ही होती, बिल्कुल भी काम की ना ही होती, ना ही होती। चलो जी आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कह रहा है, ड्यूटी लगेगी बाबा, ड्यूटी लगेगी। तो रिवाइज परचेज कॉस्ट क्या हो गई, परचेज प्राइस हो जाएगी आपके पास 900, इसमें मल्टीप्लाई करें 1.2, क्योंकि 1.2 ड्यूटी लगेगी, 20% ड्यूटी लगेगी, और हमें जेब से पे भी करना पड़ेगा, तो मल्टीप्लाई करें क्या बनता है, आई थिंक 1080 बनता है, 1080। सेल टैक्स रिफंडेबल नॉन रिफंडेबल होता है दुनिया में, बिल्कुल होता है। अगर आपने अनरजिस्टर्ड बंदे से ले लिया, अभी आज ही मैं बताऊं प्रैक्टिकल केस आया था, अभी आप लोगों की क्लास से पहले मैं एक टीम व्यूअर पे एक क्लाइंट के साथ डिस्कस कर रहा था, वहां भी ये हुआ है, गवर्नमेंट ने ना सेल टैक्स रिवर्स कर दिया, तो अभी उसके मामला चल रहे थे। अभी एक प्रैक्टिकली मैं बताऊँ, ये वाला केस मैंने अभी प्रैक्टिकली देखा, अभी मेरा एक क्लाइंट था, उसने मुझे कॉल की, बुलाया टीम व्यूअर पे आ जाओ, मैं टीम व्यूअर पे आया, बिल्कुल ये तो वाजिद अंसारी, बिल्कुल ऐसा होता है यार, प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली ऐसा होता है। अच्छा आगे बढ़ते हैं यार चंदा, आगे चलते हैं। यूज ऑफ EOQ मॉडल वुड रिड्यूस द क्वांटिटी पर ऑर्डर, एज अ रिजल्ट बल्क परचेज डिस्काउंट वुड रिड्यूस फ्रॉम 10% to 8%। क्या बात कर दी इन्होंने, क्या बात कर दी, क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, डिस्काउंट कम हो जाएगा भाई, डिस्काउंट कम हो जाएगा, कितने परसेंट से हो जाएगा, 10 से 8 हो जाएगा, एग्री करते हो, डिस्काउंट कम हो जाएगा। तो मैं तुम लोग का यहाँ इम्तिहान लेता हूँ छोटा सा, क्या तुम लोग मुझे रिवाइज प्राइस बता सकते हो, क्या तुम लोग मुझे रिवाइज परचेज प्राइस बता सकते हो? हाँ भाई, बात तो सच है ना कि जब EOQ आता है तो क्वांटिटी ऑर्डर हम कम कर देते हैं, तो क्या आप मुझे रिवाइज प्राइस बता सकते हैं, रिवाइज प्राइस क्या हो जाएगी, गलत नहीं बताइएगा, देखें प्लीज, यही इसमें सवाल में इंपॉर्टेंट बात है, बाकी कुछ नहीं है सवाल, सवाल अलवा है। अच्छा बढ़ जाएगी कम हो जाएगी, ये बता दें, प्राइस बढ़ जाएगी कम हो जाएगी, अभी प्राइस कितनी है, अभी प्राइस कितनी है, बढ़ जाएगी कम हो जाएगी, वेरी गुड वेरी गुड, बिल्कुल सही है। करंट CNF वैल्यू कितनी है, सही है। तो ये मैथमेटिक्स यूज करनी है थोड़ी सी, और मैथमेटिक्स जितनी यूज करनी है मैं आपको सिखाऊंगा, ये कितने परसेंट को रिप्रेजेंट करेगी, ये 90% को रिप्रेजेंट करेगी, सही है ना, 90% को रिप्रेजेंट करेगी, क्योंकि 10% डिस्काउंट मिलता है, सही है, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, जबरदस्त माशाल्लाह, वेरी गुड दुबैर, दुबैर शाबाश, शिराज शाबाश, अमराता वेरी गुड,
परवीन नहीं, अभी तुम देखो जरा, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। तो रिवाइज सीएनएफ क्या हो जाएगा? अच्छा, ओरिजिनल विदाउट डिस्काउंट प्राइस क्या हो जाएगी? विदाउट डिस्काउंट ये तो वो है ना, ग्रॉस अप कर दूं मैं इसको, मैं विदाउट डिस्काउंट को एक्स ले लूं, तो इसका मतलब एक्स इनटू 0.9, वेरी गुड, इक्वल टू 900 कि एक्स जो भी था उसको 90% मल्टीप्लाई किया तो 900 आ गया, 900 आ गया, सही है ना। तो एक्स क्या हो जाएगा? एक्स क्या हो जाएगा? आधार, आधार। तो सी एन एफ विद 8% डिस्काउंट। वह लंबा कर रहा हूं मैं सिर्फ समझाने के लिए आपको कि मैंने कहा यार ओरिजिनल प्राइस का आता पता नहीं है, लेट से ओरिजिनल प्राइस एक्स है, ओरिजिनल प्राइस एक्स है, नहीं बता अपने को, नहीं बता, इतना बताया कि जो भी प्राइस थी ओरिजिनल उसमें 10% डिस्काउंट लगने के बाद 900 आ गया। तो मैंने कहा ठीक है ग्रॉस अप करके निकाल लेते हैं यार, तो सी एन ए विद 8% डिस्काउंट ये कितना हो जाएगा? 1000 इंटू 0.92, वेरी नाइस, ये पहले ही बहुत लोगों ने निकाल लिया था, वेरी बहुत लोगों ने निकाल लिया, 920 बिल्कुल। मगर आपको पता है वो ड्यूटी भी लगेगी ना, ड्यूटी भी लगेगी, ड्यूटी कितनी हो जाएगी विद ड्यूटी? 20% ड्यूटी लगाए, हाँ सही है सलमान सुहेल, 11,000, वेरी नाइस शिमशा खोकर, वेरी गुड मुबशर अतीक दानी, शाबाश बासित बट्टी, वेरी गुड दुबैर, जबरदस्त तला हसन, जबरदस्त समीर कुमार, बेहतरीन हो गई बात, फिशन स्टेफन ये 1104 है चंदा, इतदाद वेरी गुड। एक ही बात है, आगे पीछे भी कर सकते हैं, आंसर सेम आएगा परवेज खिमानी, मेरे ख्याल से आपका पहले ही आंसर आ गया था 1100, कोई मसला नहीं, आंसर सेम आएगा, आंसर तो सेम ही आएगा चंदा। हाँ ड्यूटी 184 है, सही है क्वेश्चन, ठीक हो गई बात, आगे बढ़े। तो आगे सवाल में क्या कह रहे हैं? आगे कह रहे हैं कि डिस्काउंट कम हो गया, ये पॉइंट भी हमने देख लिया, कॉस्ट ऑफ फाइनेंसिंग स्टॉक इज 1% पर मंथ, ये क्या चीज है? 1.2 कहां से आया? कला ये रहा 1.2 ड्यूटी है ना, नहीं तो ड्यूटी की क्या क्या कंफ्यूजन हो रही है? ड्यूटी तो लगेगी ना, देखिए ड्यूटी तो जो खरीदा उस पर लगेगी ना, परवीन की मानी ड्यूटी तो लगेगी, नहीं जो खरीदेंगे, जो भी 100 रुपए का खरीदा है तो 20% 20 रुपए लगेगी, 200 रुपए का खरीदा है तो बिल्कुल बिल्कुल, अमार ने बिल्कुल सही कहा, ये क्या चीज है, ये क्या है, व्हाट इज दिस 1%, ये पर मंथ है, तो इसको आप क्या कर लेंगे, 12% पर एनम, सही है ना, 12% पर एनम, 12% कर लेंगे पर एनम ना, सही है। ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है या फाइनेंस कॉस्ट है? चंदा साफ साफ लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है या फाइनेंस कॉस्ट है, बता दो जरा कमेंट में तुम लोग भाई, व्हाट इज दिस, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या फाइनेंस कॉस्ट? साफ साफ लिखा हुआ है, इट इज अ फाइनेंस कॉस्ट, वेरी गुड वेरी गुड, बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। ठीक हो गया, बेस्ट हो गया। तो ये कहां जाएगी? ये होल्डिंग कॉस्ट में चली जाएगी, अरे ये भी कर सकते हैं परवीन, तुम भी तुम्हारी डायरेक्ट फिगर पे भी कर सकते, शॉर्टकट बताऊं परवीन तो वहां मसला हल हो जाएगा मेरे ख्याल से, 1080 डिवाइड बाय 0.9 इनटू 0.9, परवीन की मानी तुम्हारा मसला हल हो जाएगा, देखो ऐसे शॉर्टकट से भी कर सकते हो बगैर ज्यादा गेम किए, ऐसे ही मतलब पेपर में रिस्की हो रहा है शॉर्टकट लगाना, सही है ना, हाँ नहीं सही है, ये भी कर सकते हो, कोई मसला नहीं, टेंशन नहीं, लॉजिक वही है, देखो ड्यूटी देखो कहाँ, इधर से पकड़ो इधर से पकड़ो, कोई मसला नहीं। अच्छा क्या बात हो रही थी भाई, ये होल्डिंग कॉस्ट से बात हो रही थी, 12% किस पे लगती है? 12% तुम लोगों को पता है यार, ये 12% किस पे लगेगा? ऑन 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 परचेज प्राइस, सही है ना, परचेज प्राइस, कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री भी लगेगा, इसीलिए कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री के लिए मैंने इतनी मुशक्कत कराई है तुम लोगों को, इतनी मुशक्कत कराई क्योंकि होल्डिंग कॉस्ट लगनी है उस पर, इसलिए इतनी मुशक्कत कराई। अच्छा एनुअल स्टोरेज कॉस्ट इज एस्टिमेटेड 320, ये 320 क्या है भाईजन, 320 क्या है,
हाँ मैंने आपको बताया था ना कि होल्डिंग कॉस्ट दो तरह की होती है। होल्डिंग कॉस्ट में दो चीजें आती हैं, क्या क्या आती है होल्डिंग कॉस्ट में? एक तो कैरिंग कॉस्ट आती है जो कि 320 दी हुई है, और एक फाइनेंस कॉस्ट आती है जो कि 12% दी हुई है। 12%, वेरी गुड वेरी गुड। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट या फाइनेंस कॉस्ट या अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जो कि इस केस में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट नहीं है, इस केस में फाइनेंस कॉस्ट है ऑफ परचेज प्राइस। परचेज प्राइस सेट हो गया, क्लियर है बात हमें भाईजान? अच्छा आगे क्या कह रहे हैं? आगे आगे आपका फेवरेट, आपका फेवरेट, आपका फेवरेट आगे, एडमिन कॉस्ट ऑफ प्रोसेसिंग एंड ऑर्डर इज 90,000। ये 90,000 क्या है? आपका फेवरेट कौन है जी? इसका नाम बताएं, इसका निक नेम रखा था कलम ने, इसका कलम ने निक नेम रखा था, प्यार से हम इसको क्या पुकारते हैं? इस 90,000 के बारे में आपकी क्या राय है? अपनी माहिराना राय दीजिए। इसका एक निक नेम भी था, बिल्कुल सही कहा मार्ने, निक नेम बिल्कुल सही लिखा। ऑर्डरिंग कास्ट, ऑर्डरिंग कास्ट क्या होनी चाहिए? ये पर यूनिट, नहीं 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 नहीं, इसको हम क्या कहते हैं, हमेशा क्या होनी चाहिए? पर ऑर्डर, एक ऑर्डर, बिल्कुल सही सीओ। मगर ये कह रहा है कि इनक्रीज इन नंबर ऑर्डर वुड रिड्यूस दिस कॉस्ट बाय 10%। ये कॉस्ट भी कितनी हो जाएगी? ये कॉस्ट भी कम हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? 10% कम हो जाएगी। ये जो ऑर्डरिंग कॉस्ट आती है ना ईओक्यू में, हाँ वेरी नाइस परवीन, सही कह रहे हो परवीन के मानी, ठीक है मुझे जबरदस्त हो, कोई बात बेहतरीन बेहतरीन, ठीक है जी। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, एज मेंटेन अ बफर स्टॉक ऑफ 15 डेज। बफर स्टॉक रखते हैं 15 दिन का, तो बफर को क्या करना है? बफर में आपको बताता हूँ, बिल्कुल बफर आपको समझाते हैं बाद में। ऑर्डरिंग कॉस्ट कम क्यों हुई है? देखें एक बार मुझे बताएं, ईओक्यू पे जब आप आते हो अभी ऑर्डर किस तरह प्लेस होता है करंटली? देखें जरा क्या लिखा हुआ है, द टी इज इंपोर्टेड ऑन अ 6 मंथली बेसिस। अभी अभी आज जब ईओक्यू नहीं था, जब मैनेजमेंट ने कॉस्टिंग की क्लासें नहीं ली, तो साल में कितने ऑर्डर होते थे मुझे बच्चे बता दें, बता सकते हैं इस लाइन से आप करंट ऑर्डर कितने थे? हाँ वेरी नाइस वेरी नाइस, करंट ऑर्डर्स कितने होंगे आज? आज हाँ बेहतरीन, सही कह रहे हो, 6 मंथली का बेस मतलब क्या होता है भाई? वेरी नाइस माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। दो साल में दो बार, सही है बिल्कुल सही है जनाब, सही है बासित भट्टी, नहीं पर मन नहीं चंदा, दो साल के ना 6 महीने में एक ऑर्डर होता है बासित, तो साल में कितने हो गए? अब मुझे बताओ ईओक्यू में जब जाओगे तो आपको क्या लगता है, नंबर ऑफ ऑर्डर बढ़ जाएंगे या कम हो जाएंगे? क्वांटिटी ज्यादा मंगवाएंगे कम मंगवाएंगे, क्या लग रहा है आपको? नीचे हिंट लिखी हुई है, हाँ जब ईओक्यू पे आएंगे तो बार बार मंगवाएंगे या कम बार मंगवाएंगे? बार बार मंगवाएंगे ना, देखो डिस्काउंट भी कम कर दिया इसीलिए वेंडर ने, वेंडर भी नाराज हो गया, बोला यार इतना ज्यादा आप लेके जाते थे, आपने तो कम कर दिया लेना हमसे, सही है ना। तो जब क्वांटिटी कम हो जाएगी ऑर्डर करने की, तो नंबर ऑफ ऑर्डर क्या हो जाएंगे? नंबर ऑफ ऑर्डर्स, ऑर्डर क्वांटिटी कम हो गई, ऑर्डर साइज कम हो गया, तो नंबर ऑफ ऑर्डर क्या हो जाएंगे? बार बार ऑर्डर प्लेस करेंगे, बार बार कॉलें मारेंगे, बार बार ट्रांसपोर्टेशन हायर करेंगे, बार बार जो है वो सारे होंगे, तो क्या मैं कहता हूँ इकोनॉमी, तो क्या मैं कह सकता हूँ कि क्वांटिटी डिक्रीज होगी? जरा चेंज समझिएगा, चेंज समझिएगा, करंट ऑर्डर्स कितने हैं? करंट ऑर्डर्स, ये सवाल वैलिड है, समझाना लाजमी है मुझे। तो जब ईओक्यू पे आएंगे तो ऑर्डर क्वांटिटी डिक्रीज होगी, जब ऑर्डर क्वांटिटी डिक्रीज होगी तो नंबर ऑफ ऑर्डर क्या होंगे? इंक्रीज होंगे, और जब नंबर ऑफ ऑर्डर इंक्रीज होंगे बार बार ऑर्डर करने की वजह से, तो इकोनॉमी तो स्केल होंगी, एंड हेंस ऑर्डरिंग कॉस्ट पर ऑर्डर विल इंक्रीज। मैंने ट्रक वाले को बात की, मैंने कहा यार सामान लाना है पोर्ट से, सही है, उसने सवाल किया कितनी बार, मैंने कहा साल में दो बार, आप मुझे बताएं पैसे ज्यादा मांगेगा कम मांगेगा मुझसे? अगर ट्रक वाले को मैं कह रहा हूँ यार मेरा माल पोर्ट में पड़ा हुआ है,
मैंने ऑर्डर किया था, वो कोर्ट से लिया उठा के, वो कह रहा भाई कितनी बार ऑर्डर कराते हैं? हाँ, मैं कह रहा साल में 2 बार सिर्फ। वो मुझसे पैसे ज्यादा मांगेगा कम मांगेगा? ज्यादा मांगेगा ना। मैंने बाद में बोला, मैंने कहा खान साहब, बोला खान साहब कहने जी क्या हुआ? हमने कहा खान साहब अब हम साल में 20 बार मंगवाएगा, 2 बार नहीं मंगवाएगा। अब खान साहब क्या करेंगे? अब खान साहब बोलेंगे ठीक है यार, अब हमारा दोस्त हो गया, अब हम आपसे क्या करेगा, अब हम आपसे कम चार्ज करेंगे, ठीक है ना, अब आप उसे कम मांगेंगे ना। खान साहब कहेंगे ठीक है जी, आपने आप हमारे अच्छे कस्टमर हो गए, ठीक है ना। खान साहब ने कहा भाई थोड़ी सी इंग्लिश में बात कर ली, नाउ यू आर अवर रेगुलर कस्टमर, यू वी विल ऑफर यू डिस्काउंट एंड यू विल बी हैविंग लेस ऑर्डरिंग कॉस्ट, ठीक है जी। तो अब कहने का मतलब है यही गेम यहाँ पे, कि जब आप साल में 2 बार ऑर्डर करते थे तो उस वक्त हालात डिफरेंट है, अब आप बार बार ऑर्डर करेंगे तो आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। चेन समझ आई भाईजान? हाँ, पर ऑर्डर सेम रहेगी, पर ऑर्डर सेम रहेगी, मतलब 81,000, हर ऑर्डर की 81,000 लगेगी, मतलब हर ट्रक अब 81,000 का लगेगा। पहले खान साहब 90,000 रुपये मांगते थे, लोडिंग अनलोडिंग सारा खान साहब के जिम्मे था, पूरा दिन लगता था खान साहब का, पूरा माल लगाना ट्रक के अंदर, लेके आना, लोड करना, अनलोड करना। पहले खान साहब 90,000 रुपये मांगते थे सिर्फ इस काम के, अब खान साहब ने हर दफा के कितने मांगे? 81,000। हालांकि ट्रक वही है, लोग वही है, वही सर्विस है, उतना ही माल आ रहा है, मगर चूंकि नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी बढ़ गई तो खान साहब ने हमें डिस्काउंट दे दिया, ठीक है ना परवीन? ये गेम। अच्छा, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, जल्दी से बस जरा फाइनल करते हैं, बफर स्टॉक आ गया, 15 दिन का बफर स्टॉक का क्या करने बताएंगे। अब आ जाओ जरा ईओक्यू निकालना है यार, ईओक्यू निकाल लो भाई, आसान है यार, ईओक्यू निकाल लो। कैसे निकलेगा ईओक्यू? कहीं से मैंने आपको क्या बताया था, ईओक्यू निकालना है तो फॉर्मूला लिख देंगे ईओक्यू का। पहले क्या फॉर्मूला है ईओक्यू का बता दीजिए। ईओक्यू इज इक्वल टू 2 इंटू सीओ इंटू डी डिवाइड बाई सी एच। क्या हमें पता है 2 पता है? यस। क्या हमें सीओ पता है? सीओ, क्या बात है मुहीज। क्या हमें सीओ पता है? ऑर्डरिंग कॉस्ट पता है? हाँ चंदा बताओ, ऑर्डरिंग कॉस्ट गलत नहीं बताना, देखो सीओ बता दो मुझे कितना है, डिमांड में बता देता हूँ तुम्हें, डिमांड में बता देता हूँ। ये क्यों तैयार है तकरीबन? हाँ भाई चंदा बताओ, सीओ कितना लिखोगे यार, प्लीज पार्टिसिपेट करें यार, काइंडली प्लीज। डैनी ने बिल्कुल सही बताया, मुगीत ने सही बताया, शिराज जुनेजू ने सही बताया, बाकी लोग क्या कहते हो यार? वाजिद अंसारी सही है, जवेरिया सही है, आंसर आपका सही है बिल्कुल। नहीं नहीं, जवेरिया आपका आंसर सही नहीं है, ओह माय गॉड, गलती हो गई, आप वापस पढ़ो उस लाइन। मुबशिर आपका आंसर सही है, तुबा मुनीर सही है, बासित बत्ती सही है। क्वांटिटी फाइंड करनी नहीं, तो ऑर्डरिंग कॉस्ट पर ऑर्डर आती है, सही है जिमचा फोकर, वेरी नाइस। कितना? 90,000। नहीं, 90,000 का 90%। ये पूरी गेम सिखाई ना आपको यार, ऐसा क्यों हो रहा है? जैनब सही है, उमर फारूक सही है, उमर फारूक मैं चेक करता हूँ, योग कला सही है, सलमान सुहेल सही है, नहीं वो तो किशन स्टीफन सवाल में लिखा हुआ है ना चंदा, ये देखो ये लाइन पढ़ो किशन, प्लीज रीड दिस लाइन। शादी शकील चेक करते हैं यूट्यूब, सही है जी, लिखा हुआ है ना यहाँ पर। अच्छा, अब मेरा आपसे सवाल है यार, मुझे जरा होल्डिंग कॉस्ट बता दीजिए, होल्डिंग कॉस्ट कितनी है? होल्डिंग कॉस्ट के बारे में क्या बात हुई थी? होल्डिंग कॉस्ट दो है, एक तो कैरिंग कॉस्ट है 320 की, और एक कॉस्ट और है, एक और कॉस्ट कौन सी है? होल्डिंग कॉस्ट एक तो कैरिंग कॉस्ट है, पर यूनिट पर है ना, कितनी डीवी है? तो सवाल ये तो आसान पार्ट है, 320 डीवी है, ये रहा 320 सही है ना, 320। और होल्डिंग कॉस्ट, वो फाइनेंस कॉस्ट 12% लगेगी, किस पे क्या बात हुई थी?
नहीं नहीं बाद वाली भी लगेगी मुबशिर, बाद वाली भी लगेगी, फाइनल फिगर पे लगेगी जो हमारी इन्वेंट्री की कॉस्ट पे लगेगी। कितनी थी? 1104 आया था हमारा चंदा, 1104। इतनी मेहनत हो गई ना इस पे, अब जिंदगी आसान है। चलें जी आंसर बता दें। 132.48। वेरी गुड, थैंक यू, थैंक यू सतीश, मुगीज, रमशा खोकर, थैंक यू। तो ईओ क्यू निकाल लें चंदा, टू इंटू 81,000। पेपर में डेसिमल में टेंशन की बात नहीं आ सकता है भाई। 4635 डेसिमल में आ सकता है। क्लियर? वही कुछ बात भाई जी, हाँ भाई कुछ बात समझ आई? नोट करें इसको प्लीज, नोट करें। अभी बी में, अच्छा बी में वो आ गया, कौन? बी में सेविंग बतानी है, बी में सेविंग बतानी है कि ईओ क्यू आया तो सेविंग क्या आई, ईओ क्यू के आने से सेविंग कितनी हुई। तो बी पार्ट आप ट्राई करो, बी पार्ट समझो आपका छोटा सा टेस्ट है, छोटा सा बी पार्ट आप ट्राई करो। पहले ये नोट कर लें यार, पहले ये नोट कर लें, नोट करने का मैं टाइम दे रहा हूँ आपको, बल्कि मैं कहूँगा यहाँ से नोट कर लें। नजर आ रहे हैं सबको भाई? हाँ भाई नजर आ रहे हैं सबको सही? आई थिंक इट्स फाइन। ऑर्डरिंग वाला केस नहीं समझ आया, अच्छा वापिस बता देते हैं, कोई बात नहीं। देखें आसान करते हैं दानियल आपके लिए, बहुत आसान करते हैं दानियल, वेरी गुड नेम। ये मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ, क्वेश्चन ब्लर हो रहा है यार, ये मैं हैंड आउट ग्रुप में डाल देता हूँ, हैंड आउट आप उठा लो। मैं इंशाल्लाह किताब मिल जाएगी, जैसे मैंने आपसे कहा ना, आप लोगों को ईद के फौरन बाद इंशाल्लाह किताब का मैं करती बना रहा हूँ, किताब अल्हम्दुलिल्लाह बन गई है हमारी, और आप लोग रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट पूरी कर दोगे तो रिक्वायरमेंट मिल किताब आ जाएगी। गूगल फॉर्म भर दीजिएगा जिन्होंने नहीं भरा, ठीक है गूगल फॉर्म भर दीजिएगा ताकि रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट जो है पूरी हो जाए, और किताब का भी मैं सिलसिला फौरन बाद जो है वो कराता हूँ ईद के फौरन बाद। खैर तो क्या बात हो रही थी? हाँ इसको क्लियर करते हैं, एक मिनट मैं हैंड आउट डाल दूं ग्रुप में वापस, ताकि आप लोगों को परेशानी ना हो ना। जी हैंड आउट वापस डाल दूं ग्रुप में। देखिए हैंड आउट आ गया वापस। ठीक है मैं गूगल फॉर्म वापस भेज दूंगा। हारी सिमरन पुराने बंदे हो, आपको नहीं भरना, जो रिजल्ट के बाद इन्होंने हमें ज्वाइन किया वो भर ले, और किसी पुराने बंदे का एड्रेस सही नहीं है तो उसको भरना पड़ेगा ताकि गड़बड़ ना हो जाए। कराची वाले स्टूडेंट का मसला नहीं है, उनको मैं फिर कुछ करता हूँ। अच्छा तो इसको नोट करें प्लीज, सेकेंड पार्ट आपने करना है। अच्छा दानियल मैं रिपीट कर रहा हूँ तुम्हारे सवाल को, ठीक है तुम्हारा सवाल मेरे जहन में है, इसका जवाब ये दानियल कि एक केस बनाते हैं, एक केस बनाते हैं, ठीक है ना, एक केस बनाते हैं ताकि बात समझ आए कि हम जो है मिसाल के तौर पे ये करते हैं कि वो क्या कहते हैं उसे कि हम जो है ना पोर्ट से माल मंगवाते हैं ट्रक के थ्रू, एक ट्रक हायर करते हैं, खान साहब को हायर करते हैं, खान साहब हमारा माल पोर्ट से ले आए, तो खान साहब हमारा माल पोर्ट से ले आते हैं, ठीक है जी। ये नीचे वाली स्क्रीन भी आ गई, चलो हमारा हमारा सामान खान साहब पोर्ट से ले आता है। अब खान साहब से हमारा जो पाला पड़ता है साल में दो बार पड़ता है मिसाल के तौर पर, तो आपको क्या लगता है वो हमें रेट ज्यादा चार्ज करेंगे कम चार्ज करेंगे? हाँ दानियल क्या कहते हैं कि अगर खान साहब साल में सिर्फ दो बार हमसे मुलाकात हो रही है तो हम उनके रेगुलर कस्टमर तो नहीं है ना, तो हमसे रेट ज्यादा चार्ज करेंगे। ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या आएगी? 90,000 आएगी, ज्यादा आएगी। 90,000 में सब शामिल है, पेट्रोल लाना ले जाना, लेबर जितना भी है ना सब उसमें शामिल है, चलान हो जाएगा रस्ते में, ठीक है ना दानियल?
अच्छा, अब सीन ये है कि जब आप साल में दो बार ऑर्डर नहीं करोगे, जब ईओक्यू में आओगे तो आपको पता है इतदाल करते हैं, बैलेंस करते हैं, एक मीडियम क्वांटिटी ऑर्डर करते हैं। जब हम मीडियम क्वांटिटी ऑर्डर करेंगे तो हमें पोर्ट से माल मंगवाने के लिए हमें एक बार नहीं जाना पड़ेगा, दो बार नहीं जाना पड़ेगा, बहुत बार जाना पड़ेगा, बहुत बार जाना पड़ेगा। तो नंबर ऑफ ऑर्डर्स क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ ऑर्डर्स क्या हो जाएंगे, नंबर ऑफ ऑर्डर्स बढ़ जाएंगे, सही है ना। तो जब ज्यादा राउंड लगेंगे तो अच्छा, अब बिल्कुल सही है। अच्छा, अब मैं दानी इसको क्लियर कर रहा हूँ, बिल्कुल जी को क्लियर करो, दानियाल और दानी दोनों का सवाल मैं क्लियर करूंगा। देखिए, उसके बाद बात यह है कि मैं वो बात करूं किसकी करूं, मैं बात करूं ट्रक कॉस्ट पर ऑर्डर, पर ट्रिप, एक ट्रिप पे, एक ऑर्डर पे। हाँ, ओवरऑल तो बढ़ेगा, ओवरऑल तो बढ़ेगा, जाहिर है इसका फ्यूल अप 10 बार लगेगा, 9 बार, 2 बार नहीं लगेगा, मगर वो जो एक फेरे के चार्ज करता था मुझसे, एक फेरे के, एक चक्कर के, वो कितनी चार्ज करेगा, वो फिर मेरी 90,000 से कम करके हमने कहा भाई खान साहब आप 2 बार नहीं, 20 बार आपसे गुड्स उठाएंगे, आपको 20 फेरे लगाने। अब चूंकि हम उसके कस्टमर रेगुलर बनते जा रहे हैं तो बल्क डिस्काउंट, बल्क बाइंग की वजह से वो हमें कहेगा कि ठीक है आप एक ट्रिप के, एक ट्रिप के, अच्छा पहले एक ट्रिप के वो 90,000 लेता था और साल में 2 ट्रिपें होती थी मिसाल के तौर पर, तो 1,80,000 आता था, ठीक है जी। ऑर्डरिंग कॉस्ट पर ऑर्डर विल डिक्रीज, सॉरी ये गलत लिख दिया इसको, ये रेड से सही कर दिया मैंने, बिल डिक्रीज है, सॉरी लिखने में गलती हो गई, टाइपो एरर नहीं राइटिंग एरर, ये अफजल बिल्कुल सही कह रहे हो अफजल। अच्छा, मैं वापस आता हूँ दानी और डानियल के सवाल पे कि पहले वो 2 ट्रिपे लेता था, लगाता था 90,000 रुपये लेता था, 180 का मैं चेक दे दिया करता था, अब वो 81,000 चार्ज करेगा और वो लगवाते उसकी ट्रिपे कितनी हो गई, 20, अब मुझे पैसे कितने लेके जाएगा, पैसे ज्यादा लेके जाएगा, बहुत ज्यादा लेके जाएगा, 16,20,000 रुपये लेके जाएगा, मगर पर ऑर्डर या पर ट्रिप वो पैसे क्या हो गए, वो तो डिक्रीज हो गए। मैं ये नहीं कह रहा कि उसकी टोटल कॉस्ट कम हो जाएगी, टोटल कॉस्ट तो बढ़ेगी जाहिर सी बात है, मगर जो पर ऑर्डर कॉस्ट है, एक ऑर्डर की कॉस्ट, एक ट्रिप की कॉस्ट, वो क्या हो जाएगी, सही है ना, पर ऑर्डर, सही है। दानियाल आपको भी क्लियर हो गया, डैनी सेड ओके कि एक ऑर्डर की कॉस्ट जो है वो कम हो जाएगी, हाँ नंबर ऑफ ऑर्डर बढ़ जाएंगे, चलें बेस्ट हो गया, बेस्ट हो गया। अच्छा, अब आ जाओ यार, जरा गेम में वापस आओ, बी पार्ट करो जरा, शाबाश चंदा, बी पार्ट करो, मैंने हैंडआउट वापस ग्रुप में शेयर कर लिया, किताब इंशाल्लाह जल्द आपको ईद के बाद मिल जाएगी इंशाल्लाह जी। क्या निकालना है, सेविंग निकालनी है, जल्दी से बताएं कैसे करेंगे सेविंग, होल्डिंग कॉल की परसेंटेज वाला कौन सा, वही लास्ट क्लास वाला है कि जब इन्वेंट्री खरीदते हैं तो पैसा ब्लॉक हो जाता है, जब इन्वेंट्री खरीदते हैं तो पैसा ब्लॉक हो जाता है, ज्यादा इन्वेंट्री खरीदेंगे तो ज्यादा पैसा ब्लॉक हो जाएगा ना, अपने पैसों से इन्वेंट्री लेते नहीं है, किसी और के पैसों से लेते हैं हम इस वजह से। अच्छा, बी पार्ट में कैसे करेंगे, बिल्कुल ये कैलकुलेशन शो करनी है आपने, एग्जामिनर से कुछ नहीं छुपाना आपने, कुछ नहीं छुपाना, हाँ थोड़ी बहुत ट्रिम हो जाएंगी कैलकुलेशन जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, मगर अभी तो आपको पूरी करनी चाहिए, इनिशियल लेवल है, स्टार्ट है। अच्छा, बी में सेविंग निकालनी कैसे निकालेंगे बता दें प्लीज यार, बता दें जल्दी से बता दें, शाबाश कैसे करेंगे, वही फॉर्मेट बना लें जो पहले बनाया था, वही फॉर्मेट बना लें, हाँ कितनी कॉस्ट है, वही फॉर्मेट बना लें जो पहले बनाया था, हाँ भाई सेविंग के लिए सेट है ना, सही है, डिस्काउंट नहीं है इसमें, मुहिज में डिस्काउंट नहीं है, वो कह रहे हैं सेविंग कितनी आई ईओक्यू पे आने से, मैनेजमेंट कह रही है जी ईओक्यू पे आ गए, आपकी कॉस्टिंग वाली बात मान ली, जो कॉस्टिंग के सर ने आपको ईओक्यू सिखाया वहां उस पे आ गए, तो कितने का फायदा हुआ आपको इस पे आने से, ये पूछ रहे, हाँ बिल्कुल सही है, एक हो जाएगा एट ईओक्यू, एक हो जाएगा एट ईओक्यू और एक हो जाएगा बिफोर ईओक्यू, बेहतरीन बात, सही है ना, एक हो जाएगा एट ईओक्यू और एक हो जाएगा बिफोर ईओक्यू, बेहतरीन हो गई बात, बिल्कुल सही कहा दानी ने, सतीश ने कर भी लिया बेहतरीन, गेम सॉल्व तो कर लो, देखो ये तुम कर सकते हो यार, अब ये भी मैं कराऊंगा अगर तो भी मजा नहीं आएगा गेम, कैसे करेंगे बताओ क्या क्या आता है, अच्छा मुझे ग्रेड बता दो, चलो फिर तुम लोग करना, मुझे बता दो आता क्या क्या है, आता क्या क्या, लिखूं क्या क्या मैं, हाँ ऑर्डर साइज, नंबर ऑफ ऑर्डर्स, नंबर ऑफ ऑर्डर्स, नहीं, एनुअल डिमांड,
डिस्काउंट नहीं है इसमें, एट ईओक्यू और बिफोर ईओक्यू, एट ईओक्यू और बिफोर ईओक्यू, बिफोर ईओक्यू सही है ना, एट ईओक्यू और बिफोर ईओक्यू। तो ऑर्डर साइज कितना है ईओक्यू पे, 4635। अच्छा और डिमांड 7,500, एवरेज इन्वेंट्री 7,500। ये दिया हुआ है ना, ये दिया हुआ है, ये दो दिया हुआ है। अभी दो से रिवर्स वर्किंग करनी पड़ेगी। और गेम में कौन कौन सी कॉस्ट है, गेम में कौन कौन सी कॉस्ट है, सॉरी बिल्कुल सही है, परचेज कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट पहले कर लेते हैं। चलो और होल्डिंग कॉस्ट, सेट है। चलो 5 मिनट दे रहा हूं, जल्दी से करो, शाबाश। और फिर सेविंग आ जाएगी, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा। वो क्या आ जाएगा, सेविंग आ जाएगी। चलिए जी, शाबाश, सॉल्व करें। हैंडआउट आपके पास आ गया वैसे ना ग्रुप पे, इंशाल्लाह किताब आ जाएगी तो ये मसला हल भी हो जाएगा। हाँ मैंने सही कर लिया सलमान, सो लिया। सेविंग निकाले यार, प्लीज सेविंग निकाले, प्लीज आप कर लें ताकि मुझे भी कंफर्ट हो जाए कि हाँ यार कुछ चीजें समझ आ रही हैं। आईकैप में सवाल आया हुआ, इस तरह के सवाल काफी भी रिपीट हुए हैं आगे भी। एक कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे देना चाहूंगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, एक कॉन्सेप्ट इसको क्लोज करने से पहले, ठीक है जी। अच्छा एक चीज सुन ले, प्लीज यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट देना आपको, यहाँ पे
यहाँ पे कॉन्सेप्ट देना है आपको, जरा फॉलो करिएगा बात को। बजट क्लास एंड हो जाएगी 4:15 बजे तक मैक्सिमम, 4:15 बजे इंशाल्लाह एंड कर देंगे, क्योंकि सर बुरहान की क्लास है लॉ की, बिल्कुल फिर हमें 4:15 बजे एंड कर देना चाहिए। अच्छा क्या बात हो रही थी आपसे? हाँ इसको जरा फिल करते हैं। एक चीज मुझे बात करनी बफर स्टॉक पे, मैं अभी बात करता हूँ, एक मिनट इस पर बात कर लूँ थोड़ी सी, बफर स्टॉक पे आता हूँ। अच्छा इसमें एवरेज इन्वेंट्री कितनी हो गई? 2318 सही है। और नंबर ऑफ ऑर्डर कितने आ रहे हैं? 60,000/4635 कितने नंबर ऑफ ऑर्डर आ गए, चेक करें। 12.94 ठीक है, 12.9 डेसिमल में भी देख सकते हैं, राउंड भी कर सकते हैं। बराबर में यहाँ ऑर्डर साइज कितना होगा इधर? हाँ बेहतरीन, जबरदस्त जबरदस्त, सही है ना, क्योंकि साल में दो ऑर्डर है, साल में दो ऑर्डर है और 60,000 एनुअल डिमांड है, वेरी नाइस माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट। 30,000 हो जाएगा ना चंदा, 1-20 तो नहीं होगा ना दुबई, ये तो बड़ा मसला हो जाएगा, क्राइम हो जाएगा कि इन डिमांड 60 है और मैं 1-20 मंगवा रहा हूँ, डिमांड से भी ज्यादा मंगवा रहा हूँ, लोग बोलेंगे क्या हो गया भाई। सही ना, साल में दो बार मंगवाने, 30-30 के दो मंगवा लो आप, वेरी गुड, सही वेरी गुड। अच्छा एवरेज इन्वेंट्री कितनी हो जाएगी? 15,000 ना, इतनी मैथ तो कर सकते हैं। अच्छा 1104 × 60,000 और यहाँ क्या हालात थे, यहाँ क्या हालात थे? 1,080 था पहले बिफोर EOQ, इट वॉज 1,080 ना। अच्छा एक कौन से मुझे देना है, एक सवाल एक कौन से इसमें देना मुझे, स्टेप बाय स्टेप मैं कौन से ऐड करूँ ताकि पुरानी बातें आपकी पहले पक्की हो जाए फिर नई बातें हम समझें। अच्छा ऑर्डरिंग कॉल भी आसान है यार, कितनी दी? 90,000 नहीं, कितने ऑर्डर है? 81,000 ना, और पहले कितने थे? पहले दो ऑर्डर थे खाली, देखो ये जो मैं पहले बात कर रहा था, ये जो दानियल दानी आप लोगों से बात हो रही थी, देखो नंबर ऑफ ऑर्डर दो थे खाली, सही है ना, तो कितना बना मुझे जरा ये फिगर बताएं प्लीज, क्या आ रही है फिगर? ये 180,000 हो जाएगी। एक नई चीज बतानी है मुझे इसमें, सही है भाई, 1048 सही है, ये भी कर सकते हैं, मैंने एग्जैक्ट कर लिया, नहीं सेम नहीं है ना वाजिद अंसारी, एक में देखो ये 1104 है और एक में वही 80 है, एक में 10% डिस्काउंट है, एक में 8% डिस्काउंट है, ये तो मसला है, ये देखो ना 8% डिस्काउंट हो गया ना, पहले 10% डिस्काउंट हुआ करता था, सही है ना वाजिद, चेंज है ना यार चंदा, देखो चेंज है, सेम होती तो इग्नोर मार देते, सेम होती तो इग्नोर कर देते, इग्नोर कर देते, सही है ना, सेम होती तो इग्नोर कर देते। 1053 भी सही है यार, वो असल में जिन्होंने 13 लिया है वो 1053 कह रहे हैं, बाकी 1048 भी सही है, कोई मसला नहीं है। अच्छा आखिर में बस ये समझ लो, नो प्रॉब्लम वाजिद, आखिर में एक चीज समझ लो, बफर स्टॉक, या बफर स्टॉक है, मुझे एक चीज बतानी है, बफर स्टॉक क्या होता है, आओ जरा मैं कोई चीज समझाता हूँ, व्हाट इज बफर स्टॉक, नई चीज है थोड़ी सी यार, एक बात मुझे बताएं, आप अपनी बाइक में पेट्रोल कब डलवाते हैं, आप अपनी गाड़ी में पेट्रोल कब डलवाते हैं, जब बिल्कुल खत्म हो जाता है, आखिरी बूंद हो जाती है, फिर हम धक्का लगा के बोलते हैं चलो भाई पेट्रोल वाले को आओ यार पेट्रोल डाल दो, क्या ऐसा करते हैं मुझे बताएं प्रैक्टिकली? हाँ साइकिल में पेट्रोल डालते, साइकिल में पेट्रोल करने देगा भाई, कैसी बातें कर, खैर हाँ क्या बात करती है, जब रिजर्व लग जाता है, जब रिजर्व लग जाता है ना, सही है ना, बाइक में पेट्रोल कब डालते हैं, गाड़ी में पेट्रोल कब डालते हैं, जब लगता है कि बस अब तो खत्म होने वाला है ना, खत्म होने पे नहीं डालते, आप बात समझ रहे हैं,
ये टंकी है आपकी पेट्रोल की, मिसाल के मान लें टंकी है, वैसे नहीं होगी ऐसी टंकी, जब बिल्कुल आखिर में आने वाला होगा, और बेहतर ये कि जब रिजर्व हो जाए, बेहतर तो पाकिस्तानी कौम तो कोशिश करती है आखिर तक, बस जब तक आखिरी बूंद के करीब भी हो जाए तो लिटा लिटा के जो है बाइकें लेके घूम रहे होते हैं कराची की सड़कों पे, आपको नजर आएगा एक बंदा, आप बोलेंगे पता नहीं बंदे को क्या हो गया, बाइक खराब हो गई, नहीं नहीं बाइक से उतरेगा वो, बाइक को हिलाएगा झुलाएगा झंझोड़ेगा, ठीक है ना, जैसे नहीं सुबह किसी को शहरी में उठाते हुए भाई उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ, बस थोड़ा सा और टाइम रह गया शहरी में, तो वैसे हम जो है वो बाइकों को आगे पीछे करके फिर हम कहते हैं हाँ अब सही है, अब बाइक होश में आ गई। खैर तो कहने का मतलब है कि भाई ये नौबत ना आए, इसलिए बेहतर है कि आप अपने पास क्या मेंटेन करें, बफर मेंटेन करें, सही है ना, सेफ्टी स्टॉक मेंटेन करें। तो बफर स्टॉक इज जस्ट लाइक अ सेफ्टी स्टॉक, ठीक है जी। अब इमरजेंसी के लिए रखा जाता है, इमरजेंसी पर्पज के लिए रखा जाता है इसको। अब जरा गौर करिएगा, दो तरह के स्टॉक है, एक है नॉर्मल स्टॉक, नॉर्मल ऑर्डर क्वांटिटी, मिसाल के तौर पर 30 है, सही है, ये कैसे कंज्यूम होती रहती है, ये डेली बेस पे कंज्यूम होती रहती है, आज ये 30,000 आ रही है, एक दिन बाद ये हो जाएगी 29, दो दिन बाद ये हो जाएगी 28, अज्यूम करें 30 दिन की इन्वेंट्री आई है, रोजाना एक एक यूनिट इस्तेमाल होता है, अज्यूमिंग ऐसी आसान करने के लिए, तो रोजाना एक एक यूनिट इस्तेमाल होने का मतलब है कि 10 दिन बाद ये 20 रह जाएगा, 15 दिन बाद ये 15 रह जाएगा, 20 दिन बाद ये 10 रह जाएगा, सही है, 23 दिन बाद ये 7 रह जाएगा, और एक वक्त आएगा ये 0 हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं नॉर्मल इन्वेंट्री क्या हो रही है, डिमिनिश हो रही है, कंज्यूम हो रही है, इवनली कंज्यूम हो रही है, कहीं लिखा हुआ भी था सवाल में। अच्छा बफर स्टॉक के क्या हालात होते हैं, बफर स्टॉक थोड़ा डिफरेंट है, बफर स्टॉक के हालात ये नहीं होंगे जो आपको नजर आ रहा है, बफर स्टॉक में क्या होगा, बफर स्टॉक क्या रहेगा, रिमेन सेम, मतलब अगर हमने बफर स्टॉक रखा है 10 का, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो डे वन पे भी 10 है, आज भी 10 है, डे वन पे भी 10 है, ठीक है, ये डेज है और ये क्वांटिटी, डे टू पे भी 10 है, डे 10 पे भी 10 है, डे 15 पे भी 10 है, 10, 10, हम एज्यूम करते हैं लेवल को मेंटेन रखें, मेंटेन समझते हैं, बराबर रखें, बराबर रखें, इसको कम ना होने दें, इसको कम ना होने दें, इसको घटने ना दें, इसको सेम रखें। तो अब मुझे एक बात बताएं, हमने एवरेज इन्वेंट्री का फॉर्मूला क्या देखा था, बचपन से सुनते आ रहे हैं, एवरेज इन्वेंट्री का फॉर्मूला क्या होता है, ओपनिंग प्लस क्लोजिंग डिवाइड बाय 2, यही सीखा हमने। तो अगर मैं नॉर्मल स्टॉक का एवरेज निकालूं, ओपनिंग प्लस क्लोजिंग अपॉन 2, 15 आ रहा है नॉर्मल का, ये जो नॉर्मल इन्वेंट्री जो ब्लू से लिखी थी मैंने, और अगर मैं बफर स्टॉक का एवरेज निकालूं वो कैसे निकलेगा, बफर स्टॉक का एवरेज कैसे निकलेगा, ओपनिंग 10 क्लोजिंग कितना, ओपनिंग भी 10 तो क्लोजिंग भी 10, हर लम्हा ये सेम ही रहेगा, 10 ही रहेगा, अगर कम हो भी गया तो रिफिल करके बराबर कर देंगे। बफर स्टॉक अगर इस्तेमाल होता है तो फौरन हम बंदा भेजेंगे और बंदे को बोलेंगे जाएं और जाके बाजार से इसको ले आए, इसके लेवल को मेंटेन करें, तो इसका एवरेज क्या आएगा, 10, जो बफर है वही एवरेज है, जो बफर में हमने रखने की ठान ली है, जो बफर में हमने रखने का सोच लिया है, वही हमारे पास ओपनिंग डेट पे होगा, वही हमारे पास क्लोजिंग डेट पे होगा, और वही हमारा एवरेज होगा। तो कटिंग लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, इन सारी बातों को आप नोट भी कर लीजिएगा, इन सारी बातों की आखिर में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कि एवरेज इन्वेंट्री कैसे निकलती है, एवरेज इन्वेंट्री का फॉर्मूला है, क्या फॉर्मूला है एवरेज इन्वेंट्री का, एवरेज इन्वेंट्री का फॉर्मूला फिर अगर मैं मर्ज करूँ इन दोनों फॉर्मूले का सैंडविच बना दूं, तो फॉर्मूला बन जाएगा एवरेज इन्वेंट्री का ऑर्डर साइज डिवाइड बाई टू प्लस बफर स्टॉक, डिवाइड बाई टू करूं या ना करूं, क्या लगता है आपको, बफर स्टॉक को डिवाइड बाई टू करूं या ना करूं, व्हाट डू यू थिंक, क्या कहते हैं आप, करना चाहिए या ना ही करना चाहिए, हाँ ना ही, बिल्कुल सही, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट सही है ना, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका जरा स्नैप ले लें, ये इसको नोट कर लें, चाहे तो स्नैप ले लें, आज टाइम थोड़ा कम है क्योंकि सर बुरहान की लॉ की क्लास शुरू होने वाली है, जिनका लॉ रहता है या जो लॉ अटेम्प्ट करना चाहते हैं सर बुरहान से पढ़ सकते हैं, कुछ लोग हमारे पढ़ भी रहे हैं माशाल्लाह, और 40 ऐसी मैंने एज्यूम किया, ओह सॉरी 40 नहीं 25 आएगा दानियल,
कैलकुलेशन मिस्टेक, इट्स 25. इसका स्नैप ले ले आप प्लीज, स्नैप लेके को ग्रुप में डाल दे, हमारे ग्रुप में डाल दे, को जो हमारा ग्रुप खुला हुआ है ना उसमें डाल दे. अच्छा सवाल पे वापस चलें, हम कहाँ थे हम? हाँ यहाँ थे. तो फाइनली बस ये एवरेज इन्वेंट्री में हमें बफर स्टॉक ऐड करना होगा. एवरेज इन्वेंट्री में हमें बफर स्टॉक ऐड करना होगा. बफर स्टॉक हाँ नहीं आएगा, एक बिल्कुल नहीं आएगा इस बार. एक बार छोटी सी बात, बफर स्टॉक कैसे आएगा? बफर स्टॉक के बारे में क्या लिखा हुआ है इसमें सवाल में? बफर स्टॉक के बारे में लिखा है 15 डेज का बफर है, 15 डेज का बफर, 15 डेज की सेल का बफर है. तो बफर स्टॉक कितना हो जाएगा जरा गौर करिएगा, बफर स्टॉक कितना हो जाएगा देख लेते हैं, बस खत्म हो रही है क्लास. 15 डेज का कह रहे, 15 डेज सेल्स तो 60,000. हाँ वेरी गुड, 60,000 डिवाइड बाई 360 एक दिन की सेल आ जाएगी. 60,000 डिवाइड बाई 360 एक दिन की सेल आ जाएगी. 360 है, मानते हैं हम 360 दिन. जब कुछ नहीं लिखा होगा तो मान लेंगे ईद बकरीद की छुट्टियां मुल्क में और 5 दिन का हॉलीडे, 365 की जगह 360 है. ठीक है जी, मैं अपनी तरफ से कह रहा हूँ ईद बकरीद की छुट्टियां, मगर वैसे आई कैप के सवाल में ऐसा ही होता है. पहले आप लिख के आ जाए ईद बकरीद की छुट्टियां तो गड़बड़ हो जाएगी. तो बफर स्टॉक कितना? 2500. तो 2500 इसमें ऐड करें, 2500 इसमें ऐड करें, यानी कि ये हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा 4635 डिवाइड बाई 2, दिस डिवाइड बाई 2 प्लस 2500 और ये हो जाएगा 30,000 डिवाइड बाई 2 प्लस 2500. कितना कितना बना? 4818 30,000 डिवाइड बाई 2 प्लस 2500. मैं वापस लिख देता हूँ, 17,500. ठीक है जी. तो फाइनली बस लास्ट मोमेंट होल्डिंग कॉस्ट निकालनी है हमने. तो होल्डिंग कॉस्ट कैसे आएगी बस इसको देख लेते हैं. होल्डिंग कॉस्ट के लिए वर्किंग कर रहे हैं हम. वो कितनी थी होल्डिंग कॉस्ट जो ईओक्यू में आई थी हमारी? 452.48 हमने निकाल दी होल्डिंग कॉस्ट 452.48. तो 452.48 को मल्टीप्लाई कर दीजिए एवरेज इन्वेंट्री से, जो कि हमने कितनी निकाली अभी? 4818. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, वेरी इंपॉर्टेंट वन, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, बराबर में क्या होगा बस ये बता दो मुझे, बराबर में क्या होगा मुझे बता दो. एवरेज इन्वेंट्री है 17,500. क्या मैं इसको मल्टीप्लाई कर लूँ 452.48 से? यस और नो, बस मुझे ये बता दो. कल की क्लास बड़ी इंपॉर्टेंट थी इस मामले में, इस बात का जवाब दे दें कि क्या ये मल्टीप्लाई हो सकता है 452.48 से? यस और नो जी. क्यों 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 ये गलत है? 17,500 सही है. क्यों? आए दिखाते हैं आपको. ये देखें जी होल्डिंग कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट बाद में कितनी हो जाएगी? रिवाइज होल्डिंग कॉस्ट क्या हो जाएगी या विदाउट बिफोर ईओक्यू क्या हो जाएगा? बिफोर ईओक्यू, बिफोर ईओक्यू हो जाएगा कितना? कैरिंग कॉस्ट वही रहेगी 320 और जो फाइनेंस कॉस्ट है, फाइनेंस कॉस्ट जो फाइनेंस कॉस्ट है, सूदी कॉस्ट है, हराम कॉस्ट है, 1104 पे नहीं आएगी ना, 1080 पे आएगी. याद है 1080 परचेज प्राइस डिफरेंट है चंदा. हाँ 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 1080 कितना बना? 12.96 ऐड करें 449.6 सही है ना? ये गलती नहीं करनी, मैं रेड से लिख रहा हूँ उसको. अब जाके आप सेविंग निकाल सकते हैं. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये वाला होल्डिंग कॉस्ट का. होल्डिंग कॉस्ट में इंपॉर्टेंट ही क्योंकि इसमें बफर भी आ गया, इसमें ये भी आ गया.
जी कितना बन रहा है, मल्टीप्लाई करें जरा देखें क्या आ रहा है आंसर। अच्छा इक्वल क्यों नहीं आ रहा आज, आज ये इक्वल क्यों नहीं आ रहा, कोई बता सकता है आज होल्डिंग और ऑर्डरिंग इक्वल क्यों नहीं आ रही? इस पे मैंने एक बात लिखवाई थी उस दिन रजिस्टर पे, कोई याद करे, रिवाइज किया किसी ने, ये इक्वल क्यों नहीं आ रहा? मैंने लिखवाया था उस दिन। हाँ, सेम नहीं है, देखो ये सेम नहीं है, अलग अलग है ना यहाँ पे, देखो ना ये हिल गया। क्या लिखवाया था मैंने कि वो सेम होता है बफर स्टॉक की वजह से, सही है ना, बफर स्टॉक की वजह से। ठीक है ना, याद है एक्सक्लूडिंग बफर स्टॉक कहीं लिखा था हमने कल, देखे अपना रजिस्टर खोले बैकएंड में पेजेस घुमाए, इसलिए ये सेम नहीं है, इसलिए ये सेम नहीं है एक्सक्लूडिंग बफर स्टॉक। सेट है, नोट करें इसको प्लीज जरा। ठीक है जी, स्क्रीन नीचे कर दूं मैं, ये ले जी। तो ये बेस्ट क्या आ रहा है जल्दी से बता दें, फाइनली एंड कर रहे हैं यार, सर बुरान भी वेट कर रहे हैं यार बेचारे, क्लास शुरू करनी है उन्होंने, लॉ में हमारे कुछ स्टूडेंट्स ले भी रहे हैं उनसे क्लास। कितने की सेविंग आ रही है? 6946818189 7 2 8 4 8 कितने की सेविंग आ रही है EOQ से? तो सेविंग आ रही है, दोनों को माइनस कर लें, ऑलमोस्ट जो सेविंग आ रही है, हाँ सही है, थ्री थ्री सेवन नाइन एट वन वन सही है, राउंडिंग ऑफ की वजह से आगे पीछे हो सकता है, इतना बड़ा मसला नहीं है, इतना बड़ा मसला नहीं। ठीक है जी, इसकी स्नैप ले लें यार काइंडली, नोट कर लें तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नोट नहीं हो रहा किसी वजह से, टाइम नहीं है, तो आप स्नैप ले लें। बस यार एक लास्ट में मैं यही कहूंगा कि यार रिवाइज करते रहें, देखें रिवाइज करते रहें, और इंशाल्लाह हमारी अगली क्लास जो होगी ना, वो हमारी कब होगी? अगली क्लास इंशाल्लाह हमारी फ्राइडे को है, इंशाल्लाह फ्राइडे को मिलेंगे 2:45 पे। ठीक है जी, 2:30 2:35 पे हम मिलते हैं, बल्कि 2:30 में मिलते हैं, थोड़ा जल्दी मिलते हैं, नमाज हो जाएगी खत्म मेरे ख्याल से जल्दी। ठीक है, और कितनी क्लासें होंगी इस टॉपिक की? ये क्लासें चलेगा यार, अभी 2-3 क्लासें और लगेंगी कम से कम, ये चलेगा टॉपिक, बिल्कुल चलेगा। ठीक है जी, तो इंशाल्लाह फ्राइडे को आपसे मुलाकात होती है, ईद वाले दिन क्लास नहीं होगी, चंदा इस कैसी बातें कर, ईद वाले दिन, अब ईद मनाएं जी, खुशियां मनाएं, खैर इंशाल्लाह। अच्छा ऑडिट की क्लास है जी कल, सर रिजवान की, सर रिजवान ने पूरा पेपर स्प्रिंग 20 का पूरा पेपर क्वेश्चन बाय क्वेश्चन डिस्कस किया है, क्वेश्चन बाय क्वेश्चन। तो किसी ने अगर ऑडिट दिया और अनफॉर्चुनेटली पास नहीं कर सका, वो वीडियो जरूर देखे जो यूट्यूब पे उन्होंने डाली है, उनके ग्रुप पे अवेलेबल है वीडियो। ठीक है, पूरा पेपर क्वेश्चन बाय क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है उन्होंने विद स्टूडेंट्स फीडबैक, स्टूडेंट भी इन्वॉल्व थे, लाइव सेशन था उसकी, जरूर देख लीजिएगा। उनकी कल वेडनेसडे को क्लास है इंशाल्लाह 4 बजे के करीब, तो आप जो है वो क्या कहते हैं सेम ऑर्डर और वो सेम होने की ना वजह मैंने बता दी, बफर स्टॉक का होना है, बफर स्टॉक आप हटा दें सवाल में से सेम हो जाएगा, बफर स्टॉक हटा दें सवाल में सेम हो जाएगा। ठीक है जी, बिल्कुल मिड टर्म और मॉक होंगे, आप ये रिवाइज करते रहें जी, बिल्कुल मैं मिड टर्म और मॉक का शेड्यूल आपके सामने रखता हूँ, जिन्होंने गूगल फॉर्म नहीं फिल किया गूगल फॉर्म फिल कर लीजिएगा। ठीक है जी, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है फ्राइडे को, टाइम बहुत है फ्राइडे तक, रिवाइज करिएगा चीजों को, हल्का नहीं लेना है, और दुआ में याद रखिएगा। ठीक है जी।
फॉर्मूला यूज कर सकते हैं? नहीं, इसकी रिकॉर्डिंग इंशाल्लाह हम डाल देंगे, कोई मसला नहीं है। इसको जरा स्नैप ले लें प्लीज, इसका एक स्नैप लेके ग्रुप पर डाल दें, इसका स्नैप लेके ग्रुप पर डाल दें। वीडियो अपलोड कर दूंगा, बिल्कुल मैं अपलोड कर दूंगा। चलें जी, अपना ख्याल रखिएगा, उम्मीद है आज भी अच्छा आया होगा। इंशाल्लाह भी आपसे मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम। स्नैप ले लें चाहें तो।